हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल घरेलू नुस्खे में। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक बहुत अच्छा सा टॉपिक लेकर आए हैं, होम रेमेडीज फॉर स्नीजिंग। बार बार छींक आने पर अपनाएं ये घरेलू उपाय। दोस्तों, आप सभी से हमारा निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगर आप लगातार छींक आने से परेशान हैं, तो छींक को रोकने का घरेलू उपचार कर सकते हैं। पहला नुस्खा है, 1 चम्मच अदरक का रस लें, इसमें आधा चम्मच गुड़ मिलाकर दिन में 2 बार खाएं। यह छींक की समस्या से राहत दिलाता है। दूसरा नुस्खा, लगातार छींक आने पर थोड़ी सी हींग लें, इसकी गंध को सूंघें। यह उपाय आपको बार बार छींक आने की समस्या से राहत पहुंचाता है। तीसरा नुस्खा, उबलते हुए पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डाल दें, इसका भाप लें यानी स्टीम। यह उपाय छींक की समस्या में बहुत फायदा पहुंचाता है। चौथा नुस्खा, 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद और आधा नींबू का रस मिलाकर पिएं। यह उपाय लगातार छींक आने की समस्या में लाभ पहुंचाता है। पांचवा नुस्खा, रोज दिन के भोजन के बाद 1 गिलास संतरे का जूस पिएं। इससे छींक और जुकाम से राहत मिलेगी। संतरे में विटामिन सी होता है, जो रोगों से लड़ने में मदद करता है। आशा करती हूँ कि आप सभी को ये जानकारी पसंद आई होगी। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। जय श्री राधे कृष्णा।